Good morning, my dear all friends, followers, and my dear students. Today, I shall teach you a poem that's name is Fog, and the author name is Carl Sandburg. So let's start about the poem. Fog is a very small poem written by Carl Sandburg. He had describes the process of arrival of the fog into a city and the harbor. He has very beautifully compared it to a cat. तो मित्रों, मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा. फॉग इज अ वेरी स्मॉल पोएम. ये जो आपका चैप्टर फॉग है, ये बहुत ही छोटी सी कविता है जो कि रिटन बाय कार्ल सैंडबर्ग, जो कि कार्ल सैंडबर्ग के द्वारा लिखी गई है. Here describes the process of arrival of the fog into a city and the harbor. He had described, जिन्होंने वर्णन किया है, the process of arrival of the fog, जिन्होंने कोहरे के आगमन का वर्णन किया है, अर्थात जो कोहरा होता है वो किस प्रकार जो है आगमन करता है और किस तरह जो है पूरे शहर और जो है बंदरगाह को घेर लेता है और इसके बाद दबे पांव गायब हो जाता है. तो इसी के विषय में आप लोगों को मैं आगे डिस्क्राइब करता हूँ. तो ही हैड डिस्क्राइब द प्रोसेस ऑफ अराइवल ऑफ द फॉग इनटू अ सिटी एंड द हार्बर, अर्थात कभी जो है वो कोहरे का किस प्रकार शहर और जो है बंदरगाह पर वो आता है और पूरे शहर को और बंदरगाह को घेर लेता है. ही हैज़ वेरी ब्यूटीफुली कंपेयर्ड इट टू अ कैट. ही हैज़ वेरी ब्यूटीफुली कंपेयर्ड, उन्होंने इसकी तुलना बहुत ही सुंदर एक बिल्ली से की है. अंडरस्टैंड? तो आगे देखते हैं. द फॉग कम्स ऑन लिटिल कैट फीट. The fog comes on little cat feet. जो कोहरा है वो दबे पाँव की तरह एक बिल्ली के जैसे आता है. जिस प्रकार एक बिल्ली दबे पाँव अपने शिकार को करने के लिए धीमे धीमे आगे की ओर बढ़ता है, अर्थात बहुत ही जो है बहुत ही केयरफुली और बहुत ही शांतिपूर्वक वो अपने जो है अपने शिकार को पाने के लिए बहुत ही शांतिपूर्वक दबे पाँव अपने पैरों को आगे बढ़ाती है. उसी प्रकार कोहरा भी क्या करता है, वो एक बिल्ली के दबे पाँव की तरह ही वो भी पूरे शहर और बंदरगाह को घेर लेता है. तो द फॉग कम्स ऑन ए लिटिल कैट फीट, इट सिट्स लुकिंग ओवर हार्बर एंड सिटी. ये दबे पाँव बैठ करके शहर और बंदरगाह पर नज़र डालता है. ऑन साइलेंट हंचेस, और ये चुपचाप घुटनों के बल बैठ जाता है. एंड देन मूव्स ऑन, और फिर धीरे धीरे करके आगे की ओर बढ़ जाता है. तो आई होप दैट आपको ये पोएम समझ में आई होगी. एक बार मैं पुनः इस पोएम को रिपीट करूँगा. आप लोग इस पोएम को ज़रूर याद करें, क्योंकि ये बहुत ही छोटी सी पोएम है. आप लोगों को ये समझ भी आ जाएगा और ये चैप्टर में से 1 या 2 क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं हाई स्कूल अर्थात बोर्ड एग्जाम में. तो एक बार पुनः जो है हम इसे रीडिंग करते हैं. द फॉग कम्स ऑन अ little cat feet, it sits looking over harbor and city on silent haunches and then moves on. तो बच्चों, आप लोग इस पोएम को ज़रूर याद रखें और आशा करता हूँ कि आपको ये पोएम बहुत ही जल्द याद हो जाएगी. थैंक यू सो मच. और यदि आपको
मेरी ये कविता समझ में आई हो तो प्लीज़ आप हमें सपोर्ट के रूप में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट एंड गुड लक।